हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापा टेक न्यूज। तो सो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme 12X फ़ोन के बारे में। और देन दोस्तों, आज का टॉपिक होगा डायलर टेप साउंड प्रॉब्लम। तो देन दोस्तों, आपके फ़ोन में जो अपना कॉलिंग डायलर रहता है और उसमें हमें एक साउंड आता है, तो इस साउंड को हम बंद कैसे कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में बताएंगे कि आप अपने फ़ोन में डायलर पेड साउंड प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो पे बने रहिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। सेटिंग ओपन करेंगे, देन ऑप्शन शो होता है साउंड वाइब्रेशन, इसको टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ ऑप्शन शो होता है मोर साउंड्स वाला, टैप कर देंगे। देन टैप करने के बाद यहाँ कुछ ऑप्शन शो होते हैं हमें। तो पहला ऑप्शन शो होता है डायलर पे टेप। तो देन इसे हमें ऑफ़ कर देना है, इस बटन को। जैसे ही बटन को ऑफ़ करेंगे तो आपके फ़ोन में जो डायलर पेड साउंड था वह बंद हो जाएगा। देन हम डायलर पेड में साउंड देखेंगे तो देख पा रहे हैं डायलर पेड का साउंड बंद हो चुका है। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में डायलर पेड साउंड को बंद कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।